السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے روزہ اور افطاری. افطار کا وقت بھی بہت خوبصورت وقت ہوتا ہے، ایک انجانی خوشی کا وقت ہوتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا، للصائم فرحتان یفرحهما اذا افطر فرح واذا لقی ربه فرح بصومه. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کے لیے خوشی کے دو موقع ہیں جن میں وہ خوش ہوتا ہے، جب وہ روزہ افطار کرتا ہے تب خوش ہوتا ہے، اور جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو اپنے روزے سے خوش ہوگا، یعنی اس کا اجر و ثواب سامنے پا کر. تو بات یہ ہے کہ افطار کا یہ وقت نہایت اہم وقت ہے. یہ وقت کب شروع ہوتا ہے؟ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، ثم اتم الصیام الى اللیل، پھر پورا کرو روزے کو رات تک. گویا جب رات کا آغاز ہو جائے، رات شروع ہو جائے، سورج غروب ہو جائے، تو وہ روزے دار کے روزے افطار کرنے کا وقت ہوتا ہے. غروب آفتاب روزہ افطار کرنے کی شرط ہے، اس سے پہلے روزہ افطار نہیں کیا جا سکتا. بخاری اور مسلم کی ایک روایت کے مطابق، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اذا اقبل اللیل من ہاہنا وادبر النہار من ہاہنا وغربت الشمس فقد افطر الصائم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رات آ جائے، دن چلا جائے اور سورج غروب ہو جائے تو روزہ دار روزہ کھول لے. گویا دن کا جانا اور رات کا آنا وہ وقت ہے جب روزہ افطار کیا جاتا ہے. یہ بھی یاد رہے کہ روزہ افطار کرنے میں جلدی کرنا مسنون ہے، گویا سورج کے غروب ہونے کے فوراً بعد روزہ کھول لینا چاہیے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لم يكن ليصلي المغرب حتى يفطر ولو على شربة ماء، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم افطار کیے بغیر مغرب کی نماز نہیں پڑھتے تھے، چاہے ایک گھونٹ پانی سے افطار کرتے. گویا اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ افطار کا وقت مغرب کی نماز سے پہلے کا ہے، یعنی نماز نہیں پڑھنی چاہیے جب تک کہ افطاری نہ کر لی جائے. حضرت سہل بن سعد سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگ برابر بھلائی پر رہیں گے جب تک کہ روزہ کھولنے میں جلدی کریں گے. جیسا کہ سحری کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے آپ کو بتایا گیا تھا کہ بہت جلدی سحری کرنے کی بنسبت تاخیر سے سحری کرنا لیکن وقت کے اندر زیادہ افضل ہے، اسی طرح افطار میں بھی بہت تاخیر نہیں کرنی چاہیے. کہ مثلا رات کا جب بہت اندھیرا ہو جائے، عشاء کی نماز کا وقت ہو جائے، تو ایک شخص سمجھے کہ اب افطار کرنا زیادہ ثواب کا باعث ہے، کیونکہ میں نے سب لوگوں سے ایک ڈیڑھ گھنٹہ زیادہ لمبا روزہ رکھا ہے اور دیر سے کھایا پیا ہے، تو ایسا کرنا کچھ ثواب کا باعث نہ ہوگا بلکہ الٹا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہوگی. تو آپ نے فرمایا کہ لوگ بھلائی پر رہیں گے جب تک کہ افطار میں جلدی کریں گے، گویا اعتدال میں رہیں گے. تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ ہمارا دین ہمیں ہر معاملے میں اعتدال کا سبق دیتا ہے، انتہا پسندی ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 10 سال تک رہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز مغرب سے پہلے تازہ کھجوروں سے روزہ افطار فرماتے،
अगर ताज़ा खजूरें न होती तो खुश खजूरों से इफ्तार फरमाते, अगर खुश खजूरें न होती तो चंद घोंट पानी से ही इफ्तार फरमा लेते। तो इससे पता चलता है कि दूसरी चीज़ों के निस्बत खजूर से रोज़ा इफ्तार करना आपको ज़्यादा पसंद था, गोया आपकी सुन्नत और आपकी पसंदीदा चीज़ खजूर से रोज़ा इफ्तार करना है, और खजूरों में भी ताज़ा खजूर। लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर शख्स के पास खजूरें हों, और यह भी ज़रूरी नहीं कि ताज़ा खजूरें हों। तो अगर मयस्सर हो, मुमकिन हो, तो ऐसा करना ज़्यादा बेहतर है, और अगर ये चीज़ मयस्सर ना हो तो उसके बाद पानी पीना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि पानी पाक करने वाली चीज़ है। इफ्तारी के सिलसिले में एक और बात का हम सबको ख्याल रखना चाहिए कि ये वक्त भी दुआओं की कबूलियत का वक्त है। जैसा सहरी के सिलसिले में आपको बताया गया था कि वो वक्त जिक्र इलाही का वक्त है, दुआओं की कबूलियत का वक्त है, इसी तरह इफ्तार का वक्त भी दुआओं की कबूलियत का वक्त है। इस सिलसिले में हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलासु दावातिन ला तुरद्दु, दावतुल वालिदि व दावतुस साइमि व दावतुल मुसाफिरि, कि तीन आदमियों की दुआ रद्द नहीं की जाती, बाप की दुआ, रोजादार की दुआ और मुसाफिर की दुआ। तो गया इंसान इन तीनों हालतों से फायदा उठा सकता है। वालदैन को अपने बच्चों के लिए खुसूसी दुआएं करनी चाहिए, इसी तरह रोजादार इफ्तार के वक्त खास तौर पर दुआ करें, दिन में भी दुआ कर सकता है लेकिन खुसूसन इफ्तार के वक्त, और इसी तरह मुसाफिर भी आम दिनों की निस्बत सफर की हालत में अल्लाह ताला के ज्यादा करीब होता है, इसलिए उसको इस मौके से भी फायदा उठाना चाहिए। इफ्तारी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी दुआ सिखाई है। अन इब्न उमर قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا افطر قال ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله, जिसका तर्जुमा है, प्यास खत्म हो गई, रगे तर हो गई और रोजे का सवाब पक्का हो गया इंशाअल्लाह। इसी तरह इफ्तार की कुछ और दुआएं भी आपने सिखाई। हजरत मुआज़ बिन ज़ुहरा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रोजा इफ्तार करते तो फरमाते, अल्लाहुम्म लक सुमतु व अला रिज़्क़िक अफ्तरतु। इसका तर्जुमा है, ऐ अल्लाह, तेरे ही लिए मैंने रोजा रखा और तेरे ही रिस्क पर मैंने इफ्तार किया। जैसा कि आप जानते हैं कि इफ्तार करना और इफ्तार में जल्दी करना बाबरकत है, इसी तरह इफ्तारी के वक्त भी दूसरों की गमगुसारी और दूसरों की दिलजोई और दूसरों के हुकूक का लिहाज रखना बहुत जरूरी है। इसीलिए हम देखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरों का रोजा इफ्तार करने की भी तरगीब दिलाई है। हदीस में आता है कि जिसने रोजादार को रोजा इफ्तार कराया उसे भी उतना ही अजर मिलेगा जितना अजर रोजादार के लिए होगा, और रोजादार के अजर से कोई चीज कम न की जाएगी। तो इससे पता चलता है कि अगर एक इंसान दूसरों के रोजे इफ्तार कराने का एहतमाम करता है तो वो एक बहुत बड़े अजर को समेटता है। और इसमें भी फिर बात यह है कि किस चीज से किसी का रोजा इफ्तार कराया जाए, क्या उसके लिए जरूरी है कि एक बहुत बड़ी इफ्तार पार्टी का ही एहतमाम किया जाए, या एक देग ही पकाई जाए, या कोई खास किस्म का एहतमाम हो? नहीं, ये सवाब हर वो शख्स पा सकता है कि जो लस्सी का एक घोंट या एक खजूर या पानी का एक घोंट पिलाकर ही किसी का रोजा इफ्तार कराता है, उसको भी ये सारा अजर सवाब हासिल होता है। अब रोजा इफ्तार करने वाले को एक और अदब और अखलाक ये सिखाया गया। अब आप देखिए कि रोजा इफ्तार कराने वाले ने तो ये अजर पा लिया, लेकिन जो शख्स रोजा इफ्तार कर रहा है उसे जवाब में क्या रवैया इख्तियार करना चाहिए? उसे भी एक अदब और अखलाक सिखाया गया कि वो इफ्तार कराने वाले के लिए दुआ करे, और वो दुआ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सिखा दी। अन अनस قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا افطر عند قوم قال افطر عندكم الصائمون واكل طعامكم الابرار وتنزلت عليكم الملائكه।
हजरत अनस रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी के यहाँ रोजा इफ्तार फरमाते तो उनको ये दुआ दिया करते थे, अफ्तरा इंदकुम अस्साइमून व अकलत आमकुमुल अब्रार व तनज्जलत अलैहिकुमुल मलाइका, जिसका तर्जुमा है रोजादार तुम्हारे यहाँ रोजा इफ्तार करते रहे, नेक लोग तुम्हारा खाना खाते रहे और फरिश्ते तुम्हारे यहाँ नाजिल होते रहे। तो गोया इससे ये पता चलता है कि इस मौके पर दूसरे का दिल खुश करना और उसके लिए अच्छी अच्छी दुआएं करना एक बेहतरीन अमल है। तो आज की गुफ्तगू का खुलासा ये है कि रोजा मुकम्मल करके इफ्तार करना चाहिए, इफ्तार में जल्दी करनी चाहिए, इफ्तार के लिए अफजल चीज खजूर और पानी है, इफ्तारी के वक्त दुआएं करनी चाहिए और मसनून दुआ याद कर लेनी चाहिए, अगर याद ना हो तो लिखी हुई सामने रख कर पढ़ लेनी चाहिए। इसी तरह दूसरों का रोजा इफ्तार कराने का भी एहतमाम करना चाहिए, लेकिन इस मामले में भी एतदाल की जरूरत है। ऐसा ना हो कि इस एहतमाम में पढ़कर इंसान अपनी मगरिब की नमाज भी खो दे या तरावी के लिए हिम्मत हार बैठे। हमारा दीन एतदाल का दीन है, उसमें एक तरफ अल्लाह के हुकूक हैं और दूसरी तरफ बंदों के हैं, और दोनों ही अपनी जगह बहुत अहम है। अगर इस सिलसिले में आपका कोई सवाल हो तो आप कर सकते हैं। अभी हमने आपकी गुफ्तगू में सुना कि अफ्तारी का वक्त जो है वो दुआओं की कबूलियत का टाइम है, लेकिन आम तौर पे हमारे घरानों में देखा गया है कि इस वक्त अफ्तारी की तैयारी में ज्यादा ध्यान होता है और दुआओं की तरफ जो है वो ध्यान कम होता है, तो इस चीज को कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है? जी शुक्रिया। इफ्तार का वक्त सहरी के वक्त की तरह एक बहुत बेहतरीन वक्त होता है, दुआओं की कबूलियत का वक्त होता है, और आमतौर पर देखा गया है कि इफ्तारी की तैयारी में इतना वक्त लग जाता है कि दुआ करना भी भूल जाते हैं और आखिरी वक्त तक कुछ न कुछ पकाया जाता रहता है या लगाया जाता है और इसी में सारा वक्त गुजर जाता है। इस सिलसिले में बात यह कि एक तो ओवर ईटिंग रोजे के सारे मकसद को खत्म कर देती है, फिर बाजों का तबीयत में इतनी गरानी होती है कि उसके बाद नमाज जो है वो एक बहुत बोझल और मुश्किल काम महसूस होता है, फिर इसी तरह इसराफ भी होता है। तो इसमें भी एतदाल की जरूरत है। इंसान इफ्तारी की तैयारी में अगर जल्दी करे और आखिरी वक्त यानी रोजा इफ्तार करने से पहले के कुछ लम्हात जो हैं वो तमाम कामों को छोड़कर खुसूसी तौर पर दुआएं करने में गुजारे तो ये एक बहुत बेहतरीन अमल होगा। हम में से हर शख्स मोहताज है, हर शख्स किसी न किसी मुश्किल का शिकार है। हम बाज़ों का दूसरों से कहते हैं कि आप हमारे लिए दुआ करें, वो भी एक अच्छी बात है, करवा सकते हैं दूसरों से दुआ, लेकिन जब हमारे अपने पास एक वक्त होता है दुआ करने का, हमें अल्लाह ताला खुद मौका दे रहे हैं और इंसान खुद अपने लिए जैसी दुआ कर सकता है संजीदगी के साथ, इखलास के साथ, आहुजारी के साथ, वो कोई दूसरा कैसे कर सकता है। और फिर जब अल्लाह ताला हमें ऐसे मौके दे रहे हैं कि जब वो खुद बताते हैं कि ये कबूलियत का वक्त है, मांगो मुझसे, उन मौके को भी हम इधर उधर की चीजों में गंवा देते हैं तो ये हमारे लिए बायसे हसरत हो सकता है। इसलिए उन औकात को आप बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करें। मसलन आप क्या करें, अगर आप किसी के यहाँ इफ्तार कर रहे हैं या अपने घर में इफ्तार कर रहे हैं तो इफ्तारी से पहले जो भी मयसर हो वो करीब रख लिया जाए और फिर यकसू होकर अल्लाह ताला से मुनाजात की जाए, जिक्र किया जाए, दुआ की जाए और फिर जब वक्त आ जाए तो उस वक्त इफ्तार कर ली जाए और फिर नमाज मगरिब में जल्दी की जाए। ऐसा ना हो कि हम इफ्तार करने में इतनी ताखीर करें कि नमाज का वक्त बहुत लेट हो जाए, क्योंकि नमाज का अफसल वक्त ज्यादा बेहतर है नमाज की अदायगी के लिए अजर व सवाब के एतबार से, तो उसका एहतमाम भी रहे। और फिर बाद में अगर खाना खा रहे हैं तो इतना ज्यादा पेट भर के खाना न खाएं कि इशा की नमाज और तरावीह में मुश्किल हो, तो इन चंद बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा आपसे सवाल है कि बादलों की वजह से कभी कभी सूरज छुप जाता है, ऐसा लगता है जैसे गुरूब हो गया है, और हम अगर रोजा खोल लेते हैं तो क्या वो हो जाएगा? वक्त से पहले रोजा इफ्तार कर लिया जाए तो इससे रोजा नहीं होता, उस रोजे को आपको दोहराना होगा। कोई और सवाल? इफ्तार पार्टी के मुताबिक कुरान की रोशनी में क्या दलील है? इसमें कोई शक नहीं कि
मिलकर खाने में बरकत होती है, या इफ्तार के मौके पर आप खुद इफ्तार अकेले करने की बजाय किसी दूसरे को भी शरीक कर सकते हैं, दोस्तों को, अजीजों को, रिश्तेदारों को, लेकिन आमतौर पर इसमें भी हम हद इतदाल से बढ़ जाते हैं। बाज़ोकात सिर्फ अमीर लोगों को उसमें दावत देते हैं, ये सिर्फ अपने खानदान के चंद मखसूस लोगों को दावत देते हैं, और गरीबों को इस मौके पर भुला दिया जाता है, जबकि रमजान का महीना तो है ही शहरुल मुआसात, एक दूसरे की गमगुसारी करने का महीना है, एक दूसरे की हमदर्दी का महीना है। तो इस मामले में जहां आप अपने रिश्तेदारों को याद रखें, दोस्तों को याद रखें, अपने साथ काम काज में शरीक लोगों को याद रखें, या किसी भी तरह जानने वालों को, वहां उन लोगों को भी जरूर याद रखें कि जो ना आपके रिश्तेदार हैं, ना दोस्त हैं, ना ताल्लुकदार हैं, लेकिन वो आपकी इफ्तार के कहीं ज्यादा मुस्तहिक हैं, और उनके दिल से निकली हुई दुआएं आपके लिए कहीं ज्यादा फायदेमंद हो सकती हैं। तो इस मामले में भी हमें देखना चाहिए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने खाने में जरूर किसी को शरीक किया करते थे, अंबिया की सुन्नत यही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस मामले में दूसरों का ख्याल रखा करते थे। तो इफ्तार पार्टी की जा सकती है, लेकिन हद इतदाल के अंदर, जिससे दूसरे फराइज मुतासिर ना हो। सहाबा कराम का आमतौर पर रुझान ये होता था कि रमजान में एक दूसरे से अजनबी हो जाया करते थे, ताकि ज्यादा से ज्यादा वक्त उनको इबादत के लिए मिल सके। तो अगर हमारी इबादत पर असर न पड़े और हमारी रूहानियत मुतासिर न हो, तो मेल जोल में हर्ज नहीं है। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। कल तक के लिए इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।